एक तरफ सरकार एक्शन में है तो वहीं कांग्रेस भी मौका नहीं छोड़ रही प्रदेश सरकार को घेरने का। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने इस मामले में लापरवाही के आरोप लगाए हैं और जीतू पटवारी ने कलेक्टर को हटाए जाने पर इसे ध्यान भटकाने की कोशिश भी बताया और स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा भी मांगा है। इधर भोपाल के साथ ही दिल्ली में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कांग्रेस पार्टी ने और शुरुआत में मौन रखकर सबसे पहले तो उन्होंने बच्चों को श्रद्धांजलि दी और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने भी कई सवाल उठाए हैं। जब इसकी भयावहता चल रही थी तो जो कलेक्टर पहले से वहाँ पदस्थ था वो व्यवस्था को जल्दी से कंट्रोल कर सकता था, उसको हटा दिया। मतलब दो कारण हो सकते हैं, एक तो ये कि उसको और ज़्यादा उस पर आरोप प्रत्यारोप में जिम्मेवारी तो कलेक्टर की भी थी, तो उसको वहाँ से हटा के ध्यान भटकाना, मतलब इधर हत्याएं हो रही और आप ध्यान भटकाने की प्रोसेस कर रहे हो। दूसरा, अब नया कलेक्टर आया, सर मैं तो कल ही आया हूँ सर, जो PS स्वास्थ्य है यादव जी, क्या वो यादव है इसलिए नहीं हटेंगे? इस वक्त मुख्यमंत्री जी, स्वास्थ्य मंत्री जी की पूरी जिम्मेवारी थी, लगातार मौतें हो रही है, लगातार, आप क्यों नहीं हटा रहे उनको? और यही उप मुख्यमंत्री जिनका रीवा जिला पूरे देश के अंदर कफ सिरप का सबसे बड़ा नशे का अड्डा बन गया है, अपने जिले में कभी कफ सिरप बंद नहीं करा पा रहे। क्या तमिलनाडु की कंपनी के साथ आपके क्या संबंध है? क्या इस कारण आपने उसके पक्ष में बयान दिया?